बिहार निर्वाचन सरिला फल बाहरिला एनडीए बहुमत पाइला हेले एबे भी बिहार राजनीति को नहीं चर्चा थमिबार ना नेउनी खासकर बिहार नुआ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हेबे बोली गोटे प्रकार निश्चिंत हो सारिथिबा बेले उपमुख्यमंत्री किए हेबो ता उपरु पर्दा उठिनी कहुछि कि नवेम्बर 20 तारिख रे बिहार नुआ सरकार शपथ नेबे हेले उपमुख्यमंत्री किए हेबो से एनडीए कोनसी सूचना देना जनता दल बा जेडीयू मुख्य नीतीश कुमार पुणी थरे राज्यर मुख्यमंत्री भावे शपथ ग्रहण करिवे बोली कहुछि जातीय गणतांत्रिक मेंट विधायक दल बैठक रे तांकु सर्वसम्मति क्रमे नेता भावे निर्वाचित करा जायछि बोली कहुछि हेले औपचारिक भावे काली घोषणा करजिवो एहा सहित उपमुख्यमंत्री पद को नै जो सस्पेंस जारी रहितला ताहा मध्य धीरे धीरे स्पष्ट हेउथिबा जातीय गणमाध्यम रे चर्चा हेउछि भारतीय जनता पार्टी पक्षरु सम्राट चौधरी एवं विजय कुमार सिन्हा को उपमुख्यमंत्री भावे मनोनीत करा जायथिबा कहुछि बिहार फल प्रकाश पाइबा परे नीतीश कुमार मुख्यमंत्री पदरु इस्तीफा देई बीजेपी सह मिसी पुणी थरे सरकार गठन करबाकू निष्पत्ति नेथिले या परे किए मुख्यमंत्री हेबो एवं विशेष करी उपमुख्यमंत्री पद काहाकू मिलिबो ताहाकू नै राजनीतिक महल रे चर्चा जोर धरथिला। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।